नाज़रीन कराम, आज हम क्रॉनिक कफ या दायमी खांसी के बारे में बात करेंगे। दायमी खांसी क्या है, पहले उसके बारे में बात करते हैं कि ये अल्लाह की तरफ से एक डिफेंस मैकेनिज़्म है जिसका मकसद है कि आपकी सांस की नाली में कोई भी जो ज़र्रा या कोई इरिटेंट हो जाता है या बहुत सी सिक्रीशंस जो सांस की नाली में पैदा होती हैं तो वो खांसी के ज़रिए वो बाहर निकल जाती हैं। ये एक आम नॉर्मल डिफेंस मैकेनिज़्म है और खांसी बहुत ही कॉमन चीज़ है। एक सर्वे के मुताबिक 3% से लेकर 14% तक लोगों को खांसी होती है। तो ये खांसी कब ये खांसी ऐसी चीज़ है जहां आपने डॉक्टर को देखना है। माहिरीन इसके बारे में 3 तरह के खांसी को वो तकसीम करते हैं। एक वो खांसी जो 3 हफ्ता से पहले होती है, ये अक्सर आपको ज़ुकाम की हालत में ये आपको खांसी होती है या आपको इन्फेक्शन हो जाए, अक्सर 3 हफ्तों में सेटल हो जाती है। दायमी खांसी किसको कहते हैं? वो खांसी जो 6 से 8 हफ्ते तक रहे उसे दायमी खांसी कहा जाता है। आपने देखा होगा कि अक्सर लोग खांस रहे हैं, बड़ी मामूली सी खांसी से लेके बहुत शदीद किस्म की खांसी भी आपने देखी होगी जिसमें लोगों को एक अटैक की शक्ल में खांसी होती है और इस हद तक होती है कि कभी कभी उनकी आंखें तक बाहर आ जाती हैं। खांसते खांसते उनको सख्त किस्म की सर दर्द शुरू हो जाती है, वो डिज़ी महसूस करना शुरू हो जाते हैं। खांसी कभी कभार इस हद तक बढ़ जाती है कि लोगों की रिब तक फ्रैक्चर हो जाती है। सो खांसी एक मामूली सिम्टम से लेके एक बड़े सीवियर सिम्टम तक ये खांसी चलती है।